जय मैं आपका दोस्तों, तो आप सबका एक न्यू वीडियो लेकर आ चुका हूँ। फिर से खेलने वाले फ्री फायर। तो भाई लोग फ्री फायर स्टार्ट हो रही है और लोड होते तक 2-3 मिनट तो लगेगा ही भाई लोग। ओके, और दूसरी बात के भाई लोग बने रहना है वीडियो में। तुम्हारा भाई हीरो तक पहुँच गया है, देख लो आईडी देख सकते हो। 27 क्यों लिखा होता है? 25, 26 और 27 लिखा आता है। अब दिखा देता हूँ, ये देख लो टिप और टिप को तो देख लो भाई लोग, देख सकते हो। ये तुम्हारा भाई ना परसिस है और ये तुम्हारा भाई का फेवरेट है भाई। ये कितनी बार 6 बार हीरो एक में आएंगे तब मिलेंगे, और भाई तुम्हारे भाई का ये लक्की है मेरा। और जैसे ही आप लोग 12 बढ़ा जाओगे आपको ये मिल जाएगा भाई लोग। 3 बार तो हो चुका है, एक बार भाई लोग बाकी है, थोड़ा बाकी है। खेलते हो और देखते हैं क्या होता है। तो दूसरी बात की गेम जब से हमने स्टार्ट करी है फ्री फायर खेलना बहुत कम कर दिया था। आज देखते हैं फ्री फायर इंडिया इज सेट इन द वर्चुअल कमेंट के साथ खेलता था भाई। दूसरी बात पे हमारी इंस्टा आईडी है रावल एफएस करके, पैसे तो भी करके इंस्टा आईडी है जिसमें 4 फॉलोवर ही है। जिसको फॉलो करेंगे वो हमारी बहुत मतलब हमारी दूसरी बात तो भाई लोग सभी टमेटो एक साथ खेलती है अपने। अभी मैं अकेला खेलने तो गेम मैं अकेला बनाएंगे वाले कमेट के साथ नहीं खेल सकते। कमेट के साथ हम लोग खेलते हैं, टमेटो पूरी शाम को खेलती है, फिर साथ में टमेटो का हम लोग सब साथ में रहते हैं। इसीलिए टमेटो का नंबर के साथ खेलना देख लो तुम लोग। बंदा किधर है? हो रहा बंदा जैसे हम उतरे वो भी हमारे पास ही उतरा है भाई लोग। पहले उतनी लूट पे ध्यान नहीं दे रहा, अब तो फुल लूट करके बैठता हूँ भाई लोग। पहले तो भाई जैसी लूट करके निकल जाता था, तो पेटी पड़ी है भाई लोग। मतलब बंदा तो है ही इधर, वही समझ लेने का। देख लो भाई कमेंट मेंबर
देख लो भाई लोग। ओके देखो गंदा है इधर। ओके भाई लोग, बस की तैयार पर खड़े रहे और देख भी चुके हैं गेम। तो आज के लिए इतना ही। प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।